ये हमारे फरोगड़ा साहब खड़े हैं। ये इलेक्ट्रिशियन है। ये जनाब साजी इधर देखें। ये हमारे उस्ताद माजिद के शागिर्द हैं, उस्ताद फरोगड़ा। उस्ताद फरोगड़ा साहब, ये कितनी देर लगेगी इसको निकालने में वायरिंग? कह रहे हैं कि 3 घंटे लग जाएंगे। अच्छा नाज़रीन, ये गाड़ी जो है ना, ये दोनों साइडों पे लगी है। ये पीछे डिग्गी वाली साइड भी लगी है। ये देखें, ये देखें, ये इसका फर्श जो है ना बिल्कुल फिट पड़ा है। सारा जलाओगे उस जी से? ये हमारे उस्ताद नज़ीर डेंटर साहब बैठे हैं। ये देखिए, ये सारा पेंट जला हुआ है। अच्छा, ये अब ये माड़ी गार्ड को कुछ नहीं हुआ सही हाथ में ना, ये यहाँ तो पाई हुए बनी। बाकी सारा बिल्कुल फिट पड़ा है, ठीक पड़ा है। तो अभी पुटीने लगा रखी हैं। इसका ये गोला होता है, ये ख़त्म कर रखा था। ये यहाँ गोला होता है, ये बैगना आता है यहाँ साइड में। ये अब उस्ताद फरोगड़ा साहब इसके वायरिंग निकालेंगे, तो हम इसका इंजन निकालेंगे। ये लगे पड़े हैं सुबह के, सिर्फ वो वायरिंग निकालने के लिए। हमने इसका इंजन निकालना है। सिर्फ उस्ताद फरोगड़ा साहब के इंतज़ार में खड़े हैं। धार बनानी है। ये मोटे मोटे छपी है। ये देखें जी, ये पुटीन देखें लगी हुई, ये सारी पुटीन है। उस्ताद फरोगड़ा साहब, कितनी देर लगेगी? साजी कितनी देर लगेगी? और जी नाजरीन, ये देखें सर, ये इसकी वायरिंग अब मुकम्मल निकल चुकी है बाहर। ये इस वैगनआर का कंप्यूटर है। वसीम जूनियर साहब, बड़ी मेहरबानी सर आपकी। ये उस्ताद इश्तियाक साहब हैं। ये हमारे उस्ताद नज़ीर डेंटर के शागिर्द हैं। ये डिक्की का काम हो रहा है। साजी इधर देखना, ये फोरमैन है, ये मेहरान का काम कर रहे हैं।
ये मेहरान तैयार हो रही है। 17 मॉडल है। ये हमारी लांसर खड़ी है। अभी इसको अस्तर वगैरह लगा दिया है। अभी इसको पेंट लगाना है ऊपर। ये 86 हो गई। और ये जो है ये 2007 मॉडल मेहरान खड़ी है। ये वैगनार का फेंडर है भाई। कुछ पेंट ऐसे भी होते हैं जिनको पता नहीं होता। ये गोले उन्होंने ख़त्म कर रखे हैं। यहाँ एक गोला होता है वो ख़त्म कर रखा है। रेल क्यों खड़ा है भाई? हैं? अबे एक क्वार्टर लगा दीजिए, 2 रुपए। कितनी पड़ी नहीं? एक क्वार्टर। जनाब की हाल है? ठीक है। इधर वेख ओए। ठीक है।
मारना पड़ेगा फिर। काम शुरू कितने घंटे पर लगा दो? वो तो पता है वाला देख बार बार को कितना पता है फिर तो ले आइए अगर करा दे बस कर दे।